डॉग मॉम वाला जो मुझे आज फीलिंग आई है ना, एयरपोर्ट पे आपको याद है मैं बोल रहे थे कि वो होते हैं डॉग स्टोर्स, आज मुझे दिख गया एयरपोर्ट पे डॉग स्टोर। और मैंने पीछे के लिए शॉपिंग करी इतनी सारी। मैं ना उसके लिए बहुत क्यूट फ्रॉक लेके आई हूँ। Shut up! ओह गॉड बेब, नो No. आप ऐसे नहीं कर सकते। यस, नहीं सर, हमें आप पर सर्कस नहीं खोल रहे हैं। एक दिन हमारे किसी भी डॉगी को हमने कभी कपड़े नहीं पहना। एक तो गर्मी होती है वो हमें कॉटन वाला ही है, ये बात- ठुमक वो ठुमक के चलती है, आज कितना मजा वो तो आएगा। यहाँ पे आके उसे मेरे गद्दे के ऊपर पेशाब किया आज। वो गद्दा मैंने अपने से हाथ लगाया तो गीला। उसको भी धो रहे हैं गद्दे को। आई डोंट नो इफ इट इज सैल्वेजेबल। He said फेंक दो उस गद्दे को, फेंक दो। या somebody who like is a germophobic, उनके लिए तो ये नाइटमेयर है। वो नाइट में फ्रॉक पहनकर आएगी।